हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रोवर्ड चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज एक साइनीस एलईडी टीवी आया है मेरे पास। संतोष नाम तो लिखा हुआ है इसमें, ब्रांड संतोष है। देखिए, इसमें प्रॉब्लम जो है, स्क्रीन ऑडियो ओके है और वीडियो में भी राइट साइड में देखिए जो पिक्चर है वर्टिकल, पतला सा वर्टिकल बार आ जाता है। देखिए पिक्चर, बाकी लेफ़्ट साइड का जो पिक्चर है वो पूरा क्लियर है। राइट साइड में लगभग 1.5 इंच का जो पिक्चर है वो प्रॉब्लम में है, और ऐसा पिक्चर में तो पता ही नहीं चलता ये प्रॉब्लम है या नहीं। इसमें HDMI में देखते हैं क्या डिफरेंस हो जाता है। आइए देखिए, अभी HDMI लगाया तो HDMI में क्या है, राइट साइड में बिल्कुल नहीं आ रहा है, ब्लैक है। देखिए प्रॉब्लम किस टाइप का है, और ऊपर में भी नहीं है थोड़ा सा, और लेफ़्ट साइड में भी थोड़ा सा नहीं है। जैसे कोई कोई टीवी में एस्पेक्ट रेशियो थोड़ा सेंस रहने से छोटा हो जाता है, उस टाइप का है, लेकिन ये लेफ़्ट साइड में ज़्यादा गया है। राइट साइड से पिक्चर लेफ़्ट साइड में चला गया है, देखिए। लेकिन इसमें तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। और AV पे आने से देखिए, AV पे राइट साइड में 1 इंच, लगभग 1 इंच का ये फ़र्क है, इसमें प्रॉब्लम है। इसमें सर्विस मेनू हो गया, मेनू 1147, सर्विस मेनू पे जाके भी ट्राई कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी कुछ सोल्यूशन तो मिला नहीं। इस कंडीशन में सॉफ्टवेयर डाल के देखना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर डालने से शायद हो सकता है। एक बार ट्राई करके देखेंगे सॉफ्टवेयर डाल के क्या होता है। टीवी का अंदर देखिए छोटा सा 2 PCB लगा हुआ है, एक पावर सप्लाई और बैकलाइट ड्राइवर के लिए, और एक मेन बोर्ड। इसमें जो मेन बोर्ड लगा हुआ है इसमें SKR.03 ये वाला लगा हुआ है। और पैनल देख लेते हैं, पैनल के हिसाब से सॉफ्टवेयर डालना पड़ेगा कौन सा पैनल लगा हुआ है इसमें। पैनल जो है 19 इंच का है, और इसमें देखिए 5V T1440/900E, मतलब ये पिक्सल होगा। सोर्स PCB देख लेते हैं। सोर्स PCB के जो मतलब उसमें जो नंबर रहता है वो नंबर के हिसाब से आप सॉफ्टवेयर डालेंगे तो ज़्यादा बेहतर होता है। पिक्चर मिरर या इससे भी कुछ प्रॉब्लम रहने का चांसेस नहीं होता है। एक बार देख लेते हैं ये नंबर के हिसाब से सॉफ्टवेयर मिलता है क्या नहीं। इसमें देखिए 5V का पैनल है, इसमें तो मेंशन किया गया है। और सोर्स PCB देखिए नंबर LTM190M2, बस इतना नाम ही काफ़ी होता है, इतना तक। अभी आइए लैपटॉप पे चलते हैं, सॉफ्टवेयर देख लेते हैं मिलता है कि नहीं। लैपटॉप स्क्रीन पे आइए अभी। इसमें क्रोम ब्राउज़र पे जाएंगे, पहले यहाँ पे ओपन करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे www.electrowhite.in। इस साइड में सॉफ्टवेयर मिल जाएगा आप लोगों को भी, और इसमें जो सॉफ्टवेयर डाला गया है पूरे टेस्टेड सॉफ्टवेयर है, कोई प्रॉब्लम होने का चांस नहीं है। इसमें सर्च करके आप देख सकते हैं। अभी देखते हैं SKR.03, ये PCB का जो मॉडल नंबर है, ये नंबर डाल दिया। अभी देखिए ये डिस्प्ले हो गया है। रीड मोर ऑप्शन पे जाएंगे तो बाकी डिटेल्स आ जाएगा। सॉफ्टवेयर को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे पेन ड्राइव में इंस्टॉल करना है, टीवी पे कैसे इंस्टॉल करना है, सभी डिटेल्स इसमें लिखा गया है। ये देखिए नीचे ये लिखा हुआ है LTM190M2 1440/900 पिक्सल, और देखिए 1 क्लिक पे डाउनलोड हो गया है, कोई झंझट नहीं है आपको। इसमें 2 पार्ट पे दिया गया है। पहले एक पार्ट आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके देखिए काम होता है कि नहीं, नहीं होता तो जो सेकंड पार्ट है वो इंस्टॉल करके देखिए आपका टीवी में। अभी देखिए दोनों डाउनलोड होने में कितना टाइम लगा, और साथ ही साथ डाउनलोड हो गया है। अभी इसको सेव करके एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा।
मैं डाउनलोड फाइल को डी ड्राइव पे रख लेता हूँ। एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ। एक्सट्रैक्ट करने के बाद देखिए नीचे SKR100 ये वाला आ गया बिन फाइल। इसको कॉपी करके आपको पेन ड्राइव में डालना है सिर्फ। ये USB ड्राइव डाला हुआ है ये लैपटॉप में, यहाँ पे पेस्ट कर दिया बस। और दोस्तों कभी भी नया सॉफ्टवेयर डालने से पहले पुराना वाला जो सॉफ्टवेयर है आप ज़रूर बैकअप ले लीजिए, क्योंकि ना जाने कभी कुछ प्रॉब्लम आ सकता है, इसलिए पुराना वाला ही डालना बेटर होगा आपको। फिर आइए अभी टीवी स्क्रीन देखिए, अभी भी ये राइट साइड में ब्लैंक है। दोस्तों पेन ड्राइव टीवी में इंसर्ट करने से पहले टीवी पावर ऑन ऑफ करके लेना ज़रूरी है, पावर ऑफ रहना चाहिए। ऑफ करके पेन ड्राइव इंसर्ट करना है, इंसर्ट करने के बाद आपको टीवी ऑन करना है। अभी टीवी पावर ऑन कर दिया, ऑन करने के बाद देखिए इसे रेड ग्रीन ब्लिंक कर रहा है दोनों। पहले थोड़ा धीरे धीरे ब्लिंक करेगा और थोड़ी देर बाद ये फास्ट हो जाएगा, और ये लास्ट में ये ऑफ हो जाता है। कभी कभी रेड हो जाता है, रेड लाइट जल के स्टैंड बाय मूड पे रह जाता है। और इस टीवी में तो अभी 2 मिनट हो गया है, कंटिन्यू ब्लिंक कर रहा है। अभी पावर ऑफ करके फिर ऑन करके देखते हैं हो गया है क्या नहीं हुआ। अभी पावर ऑन कर दिया, अभी रिमोट से स्टैंड बाय रिलीज़ करना पड़ेगा। अभी थोड़ा डिफरेंस तो आया है, देखते हैं क्या होता है। ऑन हो गया अभी, मतलब जो ब्लिंकिंग सिस्टम है वो रहने से भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है मेरे हिसाब से। देख लेते हैं। इसमें लैंग्वेज थोड़ा अलग टाइप का है, पता तो नहीं चलता कौन सा लैंग्वेज है, चाइनीज़ ही होगा शायद। लैंग्वेज सेंस करना पड़ेगा पहले, इंग्लिश में सेंस कर लेते हैं पहले। ये आ गया इंग्लिश, इंग्लिश पे सेव करना पड़ेगा। अभी देखते हैं कोई वीडियो इनपुट करके क्या होता है। इनपुट HDMI पे देखेंगे। HDMI, हाँ देखिए, हाँ दोस्तों आ गया। बस प्रॉब्लम वही था, सॉफ्टवेयर की वजह से ये प्रॉब्लम था। ओके दोस्तों, थैंक यू।